सारे किले ले गए तुझसे तो यार। हेल्थ किट कितने चाहिए से मैनू शौक न दे दे और छुट्टी मिले दे। रखती है रे ਉਹ ਯੂਪੀ ਤੋਂ ਅੱਡ ਕੇ ਫਿਰਦਾ ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਤਾਂ ਦੱਸ ਦੇ। के मेरे को तो कुछ मैं तो गन लैन आ गया था चौबी ना कहूँ तो क्या मैंने कहीं बंदे मार गया था तो यार मेरे पास Enemies ahead. Enemies ahead. गन है 70 पे। I got supplies. I got supplies. तो जानी है उसने और मैंने बहुत कुछ है फिलहाल। आज रंजीत बंदे मारने चलते हैं पता। सामने बंदे हैं भाई किधर? जेड़ा तने टैग लाया। Enemies ahead. Enemies ahead. येलो कपड़े में था गया कपड़े में देखे देखने से है येलो कपड़े वाले भी आया सी पूरा। बंदे तो मिलेंगे और डीपी भैया I got supplies. I got supplies. एक क्या मिले तो बताइए। मेरे को ले लेनी ना ना एक्स्ट्रा मिले तो बता देना। एक्स्ट्रा ही है एक्स्ट्रा भी डीपी पड़ी है लेनी है और दिया तेज दे मैं मैसेज पर मटर है। और वाह उस जानवी की आई थी। एक है गेम खेला ना एक बार गेम खेला तो खेलता ही नहीं। ये ना कौन बताओ ये ऑनलाइन बैठे हो। I got supplies. with ammo कौन सी सप्लाई करी है तने? एक क्या मैं एक के with ammo कितने 3x स्कोप चाहिए किसी को? दो बड़े हैं। I got supplies. मुन्ना दे दे बड़ा बड़े दो बड़े हैं। हद यार बंदे कड़ गए। एक और पड़ा भी ले लो मी टू मैं भी लेना हो चुके हैं बोट आ गया चलो भाई सब पे सारा सामान है। हेल्थ किट एक क्या मेरे पे? मेरे पे भी नहीं हेल्थ किट अज्जू चाहिए गए I got supplies. ठोक ले ना आ गया मैं ले ले स्नाइपर का बिठा ले। ना स्नाइपर तो दे देना चलो फिर चलो
चलो पचिंकी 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 लेवल 3 का बैग चाहिए। I got ना मेरे को supplies. तो है। चलो अजू मैं 1 मिनट च आ गया चंगा। चंगा कितने चलना है? पिजिंग मैं ड्राइव करोगे? कर लें तो शॉपिंग सेट चेंज कर देगा। क्या दिखावत आगे ना यो भाई भी चले जाता नया नया दिखा मैंने यो। हम तो अच्छी पहचान है। ना पचिंकी का रास्ता गलत हटवा देना। अपना याद हो रहे हैं ओहो अब सारे रास्ते याद है। कौन सी सड़क कड़ा जाएगी। और देखे बंदे मेरे क्या कैंप ना हो है शायद है भाई है? कैंप है ये भी हो यार जस्ट हाँ गड्डी आने लग रही है। बंदे आगे आने दे आने दे आने दे। बंदा कहाँ और बस यही पंगे लेने देगा अपने अपने के लेने नहीं। बस इतना ही था इनका इनके बस की गोली थी। कितने कितने थे यहाँ? 3 लास्ट 2 की है। एक यार है। हाँ एक और है एक और ही 2। अच्छा एक उस साइड भी है। हाँ, चलो अच्छा उस गड्डी में चल अरे रहे रंजीत उसमें हाँ भूल गए थे भैया हम। तो मैं छोड़ के दिख देता हूँ। इनका एक बंदा के बराबर बैठे हो खड़े कैंप आगे कैंप करे। 3 थे यहाँ। नॉकआउट होया था लास्ट बंदा भी। हम्म, फिर 3 किस तरह हो गए? एक अपनी दुनिया में फिरन लग रहा होगा। हाँ जी ओ वो है नहीं करे जो आ सिंगल बंदा हो रहा लगता है रैंडम वाला। रैंडम रैंडम वो पीछे बंदे थे लगा कोई जंप मारी है पीछे किसी ने। चला इनका ही तो ना एक बंदा हुआ गरीब आदमी। हो सका देखा ये बात। ओ पूरी स्क्वाड हो सकती है यहाँ पे। गड्डी खड़ी है दोस्तों उठे। आवाज ना गड्डी वैसे करा दो। निकल गया अपने दोस्त छोड़ के बाद गया। गड्डी बैठ हैं? पूरा लिया खड़ा था। बंदा उठा लेटा बैठा होगा। अपने दोस्त छोड़ के बाद गया यार वो। ये करे खड़ा है। शिट हो तो दे दो यार नू ना करो। मिनट आया भाई। ये बता अपन कौन खा के उस बिक वाले बंदे का भी लूटना सामान है।
या तो एक डब्बा दूसरा खड़ा है ओटी पड़ा हो तो तन्ने उठाया ना मैंने तन्ने उठाया उठाया ना कौन उठाया वो टिप जाऊंगा वो उठाऊंगा उस पर बड़ी वर्टिकल ग्रिप पीछे मैंने आजा ओ का भाग गिरा पर छोड़ कर गड्डी बड़े बेकार लोग हैं। गड्डी ठाइन की इस- है नहीं इसमें कुछ भी एसकेएस पड़ी है बस कुछ नहीं गया तो तुम ऐसी जी में बहुत कुछ हो गए मैं देख लिए कुछ नहीं चल चल चलते हैं इजाज रो किस तरह जान लग रहा है पागल है के साला जो फ्लेयर चलेगी गाड़ी खड़े राइट साइड उल्टा जान लग रहा है भाई ना फ्लेयर फ्लेयर कुछ अरे मुड़ गया जाद मुड़ गया जहाज में मुड़े करे मुड़ गया देख ड्रॉप फेंक के गए वो सर्कल में पानी में भगा दे मेरा वो भगाई पानी में छोड़ अपने ड्रॉप पे खेलेना वो एक मिनट ग्रोजर लेनी है नहीं दवा दिया कुछ किधर टैग लाई ना ड्रॉप पे लानी को ड्रॉप एक और पड़ी लुटेड नहीं है भाई चक लो ये हम चकनी है जो तुम कना ठा ली गया किसने मेरा के काम है उनका चक ले गोलियां गालियां सट के बस सुना है ये टैक्स तो नहीं है मतलब दवा देंगे टैक्स है रेड डॉट के साथ मारियो भाई रेड डॉट वाला कांड है हमारा तो देखियो कड़ा रोकूंगा कड़ा गिरा है। टैक्स की जरूरत नहीं पड़ती बंदे हो सकते हो आसपास कौन ही होंगे देखिए लुटेड है कि नहीं गेम लैग होने लग रही गंदी वाकई ग्रो दे देना भाई लाओ शो शोभी के टैक्स दवाना पुश करूं इससे सब भी क्या मैंने तो सौख की सुना मैंने शोभी ये लैग होने लग रही है एक मिनट देखो मैं ना थोड़ा एक कम करना पड़ेगा दोनों गए यमर वहां गए और एरिया दे कौन सा अंदर नहीं गए ये मेरा मैं जा पानी पिला के आता आ गया संजय नु भेज दो ना यार तीसरे ने बुलाओ यार फिर मैं कार्रवाई रचा आ गए आ गया चल फिर ये कार्रवाई रचने का टाइम अपना नहीं आ गया क्या मामा नहीं आया ये ये चलता दोस्त का निशान तो हट गया उसका बढ़िया वाला एरिया में क्यों रहता है आ गया बताने लग रहे अच्छा ड्रैग अप था वह ओ भाई रोक दो बाइक लानी अरे बाइक का क्या करना है दूर फ्लेयर चलाऊंगा तो एक बंदे आएंगे मैं बाइक का कलर चेंज करना ना मैं पूरी वो बनी स्किन वाली बाइक कर दो कर होगी स्किन चेंज और
चलो गड्डी आ गई ओए। गिरे कहाँ से रुकी है? या तो देख लिया मैंने। कहाँ से रुकी है गड्डी? एक तो गेम बहुत गंदी लैग होने लग रही है। अच्छा ट्रॉफी अपने ऊपर ही आई है। ले आ, एक और ले ड्रॉप। बंदे खड़ा हुआ गड्डी आ गई, गड्डी आ गई गड्डी गई। ड्रॉप पे जान लग गया। आजा आजा आगे आ जाओ जल्दी। दूर तक फायरिंग होने लगी। पीछे ड्रॉप लिखी है। मेरे पैगी मेरे पैगी मेरे पैगी। अच्छा यार बचाओ इसने। एक तो गंदी गेम अटकन लग रही है। ड्रॉप तो देखो भी नहीं किया। अपने ड्रॉप भी नहीं आई गेम तक। आ गई। चक्को वेट चक्को। ग्रोजा है इसमें? वो ग्रोजा है वो मैं। ओ यार का सप्रेसर है किसी के पास? ओम दी गोलियां लेना कि चाहिए थानू? ओम ले चाहिए? ले तू ले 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 कोई नहीं लांदा हूं मैं। ओ बंदे आगे बंदे। गरम बढ़ो गरम बढ़ो गरम बढ़ो। भाग गया तो चल। आवेंगे वहाँ उरी आवेंगे। देख के थोड़ा। AR का सप्रेसर है किसी के पास? यार का को नहीं भाई SMG है। कंपनसेटर पड़ा है। अरे ओ यो क्योंकि मेरे इसका डिस्प्ले है। रेड डॉट पड़ा है। आधा मतलब AR का सप्रेसर ही नहीं है। बंदे आवेंगे क्या पता चला रश करन। उसका स्क्वाड हाउस होल्ड करना अपने उधर। चल फिर आ जाओ ओम दी गोलियां नहीं लिखियां मैं चेक करा मैं किसी और के काम ना होगी। आ जा तू चेक कर ले कोई नहीं रहता हूं साडे च। अरे जरूरत ही नहीं पड़नी है ओम की तो। कोई चक इतनी मत के अपना सामान चक है। गेम लैग बहुत चलने लग रही है। बहुत अटकन लग रही है भाई मेरी। बहुत हार्ड सी चलने लग रही है। पता नहीं चार्जर लार केस करके। मना तो अब मेरी कहते बैटरी ठीक है 30% है। मैं तार दूँ। आ जाओ। 80% है बस। やったー回復回復 वो गड्डी सामने आ गड्डी गई सामने ले चल ले जा ले जा ले जा ले जा ले जा। Enemies ahead. अरे यार ये है। अरे एक दो मारनी है सिर्फ एक दो। शाबाश शाबाश शाबाश। क्या आवाज है। अरे बहुत वो लो करके मैंने वो बहुत। क्या आवाज है। चल चल बैठो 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 शॉट बैठ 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 बैठ। उनकी गड्डी में भी आग लगने वाली है।
वहाँ उधर स्क्वाड हाउस में मिलेंगे अपने। बॉर्डर सिटी में ना बना है यार, पंगा पड़ जाएगा। नहीं आती आवाज। गड्डी आ रही है गट्टी आ रही है। व्यू क्यों हो रहा है? यार, मेरे तो गेम बहुत चिपकन लग गया। यार का सप्रेसर मिल जाना तो कत्ती चार मजा ही आ जाए। हेल्थ किट बड़ी है। हेल्थ किट का क्या करना? अरे यार मेरी गेम का कुछ क्या हो रहा है यार, साला पागल आ गया मेरी। वाटर सिटी में गए हो बंदे। कहूँ तो वाटर सिटी में ही गए होगे साले। किसको मार रहे? कोई दिख भी रहा है? Enemies ahead. कहाँ कहाँ मार करिए। Enemies ahead. कड़ा लगाने लग रहा है। Enemies ahead. जिसके ऊपर ये तो मारा मार सकता हूँ भाई। मैं गड्डी ले आऊँ रहा पीछे। हो गड्डी तो खड़ी हो रहा है एक। हो वाह, कड़ा चला है कि मेरा सर्कल उरी बन जाए। सर्कल का वेट करते हैं, उसके यहाँ बाद तेरा चलते दिल हैं। करे। सर्कल का वेट करते हैं 1 मिनट। 4x चला रहा है। अरे नहीं आंदी भाई तेरी वजह से। मैं मारने लग रहा हूँ कदे हुए पागल हो जाता हूँ। आई नहीं आंदा ਉਹਦਾ ਹੁਣ नहीं आंदे भाई। अलग तरह का लगता है। ओपन में जोन है भैया, ओपन में जोन है। ओए दो गड्डी लेके चलते हैं। मगर हाँ अज्जू, यस ब्रो। एक बंदा ओपन वाली टेबल उठा है। रोक ले रंजीत। कोई किसी और ने मार दिया। मार दिया। बैठिए गड्डी में। कितने बंदे बाकी हैं? 3। रंजीत बैठ। मारा कर रंजीत, अड़दा नहीं। नैन्सा बाद में मारियो। अरे बैठ जा, वहीं पे लेके चलता हूँ तेरे को। बैठ तू। अरे बैठ जा। इन आवाज ही नहीं आने लगी। अच्छा छोड़, चल तू होल्ड कर यहाँ से। इसका वो इन आवाज ना आने लगी ना जान लग रही। कहूँ तो इसने होल्ड करवाते हैं और हम क्या करते हैं वही पर। वो कर दिया। अरे ये क्या हो गया?
राज एक मिनट अज्जू तो भी नॉकआउट हो गया हाँ रिवाइव करिए मेरी गेट लैग होने लग रही है बच जाएगा चेकआउट कर लो भाई। कौन कह रहा है क्या संदीप जी से कॉल कर लीजिए, बुकिंग आ रही है। पर ठीक है बात करके मैं बात कर लेता हूँ उनको मारता होता किधर है यार किधर Enemies ahead. Enemies ahead. अरे मेरे लवे जमी मेरे लवे ओए